પાણી ઘોસી ગયા હતા અને લાખો કરોડો રૂપિયા નો નુકસાન થયું છે ત્યારે આપની જોડે વેપારીઓ ઉપસ્થિત છે એમને જોડે જ વાત કરવાનો પ્રયત્ન કરી રહ્યા છે કઈ રીતે હાલાકીનો સામનો કરવાનો વારો આવ્યો તો કેટલો અંદાજિત નુકસાન માલ જે છે ہمارے પાસે ગોમગુપ્તા સંગલછાડી મેં ہمارے પાસે માલ કાફી હદ તક છે કે અભી રક્ષાબંધન કા તહેવાર આનેવાલા હે તો ہمارے પાસે સ્ટોક ની સંખ્યા કાફી જ્યાદા થી કારણ કે આગે કાફી અચ્છા તૈયાર રહે અને સીઝન આનેવાલા થા તો હમે કોઈ અંદાજ નહી લગ પાયા કે માલ पानी का फ्लो इतना बढ़ जाएगा और इतना नुकसान दे देगा यहाँ पे और पानी का फ्लो लगातार अंदाजित आंकड़ा बताइए और कारण क्या तीनों तरफ से पानी ब्लॉक होने कारण पहला तो नाला है दूसरा मेट्रो है फिर बारिश का पानी बहुत ज्यादा तेजी से आने से इकट्ठा आने से काफी नुकसान का कोई अनुमान बहुत अधिक से अधिक मात्रा में नुकसान हुआ है बिल्कुल जी चौसों न कह सक पर खूब नुकसानी जो महीने हुई है और मुख्य कारण क्या मानते हो आप क्योंकि मार्केट के अंदर चारों तरफ पानी पानी था नुकसान तो करोड़ों का है सारे व्यापारी बहुत परेशान हो रहे हैं फुल स्पीड से पानी आया और सीधे राहुकुल मार्केट में घुसा मेट्रो का काम चलने के कारण कहीं जा नहीं पाया और रहुकुल में घुस के वो सीधा पानी पूरे सराउंडिंग में भर के और दुकानों में चला गया जिससे व्यापारियों को करोड़ों का नुकसान लगा है सारे व्यापारी ग्राउंड फ्लोर पे 500 लगभग दुकानें हैं ये सब एकदम चिंतित है, है सबका माल भिंगा हुआ है उनके पास कोई जगह तक नहीं है कि वो अपने कपड़ा साड़ियों को खोल के कहीं सुखा सके ऐसा अनेक मुश्किल ना सामना करवा इतना नुकसान हुआ है पांच सौ दुकानें आई है करोड़ों रुपये का नुकसान है सरकार तरफ से कुछ सहाय की मांग अथवा तो कुछ किया पहली तो मांग यही है कि एस को दो दिन हो गए अभी तक वहां से कोई भी कार्रवाई नहीं हुई वापस जो घाड़ी और मेट्रो का काम चल रहा हो उस पर तेजी से ध्यान देने की जरूरत है ये नुकसान तो जो हुआ है वो हुआ ही है लेकिन उस पर ध्यान देंगे तो नहीं तो नया नुकसान हो जाएगा क्योंकि अभी दो महीने बारिश का सीजन है और पानी जैसे परसों आया था उसके बाद कल सुबह पांच बजे फिर आ गया अभी भी घबराहट इतनी है कि रात को क्या होगा બિલકુલ મેટ્રો ની ના કારણે પણ ચાલી રહી છે તે ઝડપથી પૂર્ણ કરવામાં આવે અથવા તો મેટ્રોની કામગીરીના કારણે માર્કેટના વેપારીઓને હાલાકીનો સામનો કરવાનો વારો આવી રહ્યો છે ની અંદર પણ પૂર જેવી સ્થિતિ જોવા મળી હતી અને કરોડો રૂપિયા નું નુકસાન થયું છે સાહેબ